हेलो दोस्तों, क्या आप भी अपने YouTube चैनल के लिए कोई कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट का यूज करना चाहते हैं और आपको पता ही नहीं है कि कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट कहां पे मिलेंगे? तो आज के हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट कहां पे मिलेंगे। सबसे पहले आप मुझे सब्सक्राइब कर लो। अपने छोटे भाई को सपोर्ट नहीं करते हो यार, क्या करते हो आप लोग भाई लोग? प्लीज़ एक लाइक और सब्सक्राइब कर दो। सिंपली आपको जाना है गूगल पे। गूगल पे जाने के बाद आपको सर्च करना है माई इंस्टेंट। देख सकते हैं आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस खुलेगा। आपको सिंपली इस पे टैप कर देना है। टैप करने के बाद थोड़ा टाइम लगेगा खुलने में। देखिए कुछ पे पॉपुलर साउंड इफेक्ट्स यहाँ पे मिल जाएंगे, जैसे सुन सकते। अमेरिका क्या कहता था? क्या हो तुम? आज हम कहते तू क्या है बे? और देखिए ये यहाँ पर आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट फ्री में मिल जाते हैं, जो कि पूरा कॉपीराइट फ्री है। आप इसे वीडियो में बिना डर के यूज कर सकते हैं। इससे आपके वीडियो में कॉपीराइट नहीं आएगा, ये मैं गारंटी लेता हूँ। आप इसका यूज अपने वीडियो में कर सकते हैं।